like a little scholarship, you can say. They sponsor you for a bit. No money, but buying stuff was a big expense, no? So, like, थोड़ी backing दे देते हैं इनको. Yeah, So, because like that. both my brothers wanted to become cricketers, Yeah. and my parents used the reason of हमारे पास पैसे नहीं हैं. Yeah, but that is a valid नहीं, मेरे दोनों reason. भाई क्रिकेटर नहीं बन सकते थे. वो दोनों यूनिवर्सिटी ग्राउंड नागपुर के कुत्तों को बस गाली देते थे और कुछ नहीं करते थे. एक बार कैच छूट गया मेरे मझले भाई से और उसने बॉल कुत्ते पे नहीं फेंका, अपने पैर पे फेंका और कुत्ते को चिल्लाया कि तूने क्यों किया ऐसा. So मैं खेला हूँ ऐसे लोगों के साथ. I can understand. And you know कि नहीं ये नहीं. Yeah. आपको इंजीनियरिंग करनी चाहिए. बिल्कुल नहीं हो पाएगा, बोलना बहुत जरूरी चीज़ है. Next question is, can